क्या आप जानते हैं ये कोई पुराने जमाने वाली ट्रेन नहीं बल्कि कोयला उठाने वाली ट्रेन है जो आज भी बड़ी बड़ी कोयला खदानों में इस्तेमाल में ली जाती है। ये ट्रेन खदान की गहराई से कोयले को बाहर निकालने का काम करती है। इनके लिए जो पटरियां बिछाई जाती है वो नॉर्मल पटरियों से काफी छोटी और कम चौड़ाई वाली होती है। इन ट्रेन में लगाए गए टायर भी आकार में बहुत छोटे होते हैं। और तो ये देखिए दोस्तों, पहले के टाइम पर कोयले से भरी हुई ट्रेन को खाली करने के लिए ऐसे वर्कर रखे जाते थे, पर ये काफी रिस्की काम था। लेकिन आज के टाइम पर पूरे डिब्बे को हाइड्रोलिक मशीन से उठाकर पलट दिया जाता है। वहीं ये देखिए दोस्तों, जब विस्फोटक लगाकर पहाड़ों को तोड़ा जाता है तो इससे बहुत ज्यादा प्रदूषण और शोर होता है। इसीलिए आजकल बिना किसी ब्लास्ट के चट्टानों को तोड़ने वाले उपकरण आ गए हैं जिनको पहाड़ों में छेद कर कुछ इस तरह फिट कर देते हैं।